जिस तरह से चीन ने साउथ चाइना सी में एक लाइन खींचकर पूरे 3 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर समुद्र को अपने नाम कर लिया है, उसी तरह अगर भारत भी इंडियन ओशन में एक लाइन खींचकर पूरे समुद्र पर अपना क्लेम करे तो क्या होगा। चीन की 9 डैश लाइन एक यू शेप्ड डॉटेड लाइन है, जिसे 1947 में बिना किसी इंटरनेशनल प्रूफ के खींचा गया था। इस लाइन के अंदर आने वाले आइलैंड, पानी और नेचुरल रिसोर्स पर चीन अपना दावा करता है। अब सोचो, अगर भारत भी अपनी मैरीटाइम हिस्ट्री के बेस पर पूरे इंडियन ओशन को अपना बता दे, तो यहाँ से दुनिया का लगभग 80% ऑयल ट्रेड और 40% से ज्यादा ग्लोबल कार्गो शिप्स गुजरते हैं। पाकिस्तान, मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश और म्यांमार जैसे देश अपना एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन खो देंगे।